तो देखिए दोस्तों, ये सेट है हमारे पास MI का Redmi 10 प्राइम और इसका FRP लॉक हम आपको हटा के दिखाएंगे आज। इसका FRP लॉक दोस्तों हम बिना कंप्यूटर या लैपटॉप की मदद से आपको हटा के दिखाएंगे दोस्तों। इसका FRP लॉक हटाने के लिए दोस्तों सबसे पहले अपने फ़ोन को किसी भी वाईफाई नेटवर्क से कनेक्ट कर लेना है। देखिए हमने यहाँ कर ही लिया है। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको मिल जाए और नोटिफिकेशन बेल को आप ऑन कर दें। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों हम लोग वीडियो शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, इसमें FRP लॉक लगा हुआ है। इसका FRP लॉक हटाने के लिए मैं सबसे पहले इसमें दोस्तों गूगल असिस्टेंट वाला ऑप्शन वर्क नहीं करता, तो हमें कोई भी एक सिम कार्ड लेना है जिसमें पिन लॉक लगा हुआ हो। और दोस्तों सिम को हमें अपने फ़ोन में इंसर्ट कर लेना है। देखिए दोस्तों, हमें पिन लॉक लगा हुआ सिम अपने फ़ोन में इंसर्ट कर देना है। उसके बाद देखिए दोस्तों हमारी स्क्रीन यहाँ आ जाएगी। उसके बाद दोस्तों हमें कुछ भी नहीं करना है, बस इस सिम को रिमूव करना है और लॉक वाला बटन दबा देना है। उसके बाद देखिए दोस्तों हमारा होम स्क्रीन पर रुक जाएगा। उसके बाद इस सिम को निकाल दें हम और अपने फ़ोन का नोटिफिकेशन का जो बार आता है उसको ऊपर से नीचे स्लाइड करना है हमें। देखिए दोस्तों यहाँ आ चुका है। और उसके बाद हमें यहाँ ये नोटिफिकेशन वाले बार पे मारना है। उसके बाद ऐप नोटिफिकेशन। उसके बाद दोस्तों हमें यहाँ जाना है यूट्यूब पर। उसके बाद दोस्तों एडिशनल सेटिंग इन ऐप। उसके बाद देखिए दोस्तों हम यहाँ आ जाएंगे। उसके बाद हमें जाना है अबाउट में। अबाउट के बाद हमें जाना है उसके बाद दोस्तों हम देखिए ब्राउज़र पर, अपने क्रोम ब्राउज़र पर पहुँच चुके हैं। यहाँ हमें लिखना है यूज़ विदाउट एन अकाउंट, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों हमें यहाँ एक साइट डालनी है, एड्रोम बाईपास। उसके बाद दोस्तों जो हमारी पहली साइट आ जाए हमें उसी को खोल लेना है। उसके बाद दोस्तों हम यहाँ में ओपन सेटिंग पर जाना है। दोस्तों यहाँ से हमें सेटिंग ओपन करना है। सेटिंग ओपन करने के बाद यहाँ हमें देखिए आपको इसका मॉडल दिखा दें। देखिए दोस्तों उसका Redmi 10 प्राइम MIUI 10 है, आप लोग देख सकते हैं दोस्तों। उसके बाद हमें यहाँ बैक जाना है और हमें जाना है ऐप्स में। उसके बाद मैनेज ऐप पे। उसके बाद दोस्तों यहाँ हमारा एक ऑप्शन आएगा, देखिए फाइंड ऐप्स का, इसको ओपन करना है। उसके बाद दोस्तों हम देखिए ऐप वाले पे पहुँच जाएंगे। यहाँ हमें इसको स्किप कर देना है। उसके बाद यहाँ हमें एक ऐप डाउनलोड करना है, एक्टिविटी लॉन्चर। देखिए दोस्तों हमने ACTI लिखा ऊपर आ गया, इसको हमें इंस्टॉल कर लेना है। बहुत छोटा सा ऐप है, बहुत जल्दी इंस्टॉल हो जाता है। उसके बाद हमें यहाँ ओपन करना है, ओके। इसको दोस्तों पूरा होने दें, बैक वैक नहीं करेंगे, पूरा हमारा 100% हो जाए जब। देखिए दोस्तों उसके बाद हमें यहाँ सर्च करना है सेकंड स्पेस। देखिए दोस्तों उसके बाद ये है जो सेकंड स्पेस फिंगरप्रिंट, हमें इसको खोलना है। उसके बाद यहाँ हमें एक पासवर्ड सेट कर लेना अपना, कोई भी पैटर्न या पासवर्ड आप कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं। देखिए दोस्तों आप कोई भी अपना पैटर्न सेलेक्ट कर सकते हैं। हमें दोस्तों यहाँ अपना फिंगरप्रिंट भी लगाना होगा। हमें यहाँ अपना पूरा फिंगरप्रिंट ऐड करना है। देखिए दोस्तों हमारा फिंगरप्रिंट ऐड हो चुका है। उसके बाद हमें बैक जाना है। यहाँ
उसके बाद हमें कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। देखिए दोस्तों हम अपने फ़ोन की होम स्क्रीन पर आ चुके हैं, लेकिन अभी यहाँ पर हमारा लॉक वाला सिंबल आप देख रहे हैं लगा हुआ है, क्योंकि ये हमारा फ़ोन सेकंड स्पेस खुला है। तो इसलिए हम अपने फ़ोन को भी कुछ नहीं करना है, बस अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। इसमें दोस्तों थोड़ा टाइम लगेगा, जब तक हम वीडियो को पॉज कर देते हैं, ताकि वीडियो देखिए दोस्तों पॉज करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, हमारा साइट ऑन हो चुका है। उसके बाद हमें यहाँ जानना है और जो हमने पैटर्न डाला था उसको करना है। और देखिए दोस्तों यहाँ से लॉक का भी सिंबल हट चुका है और हमारे फ़ोन में कोई भी FRP लॉक वगैरह नहीं है, आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। देखिए दोस्तों मैं आपको अकाउंट में जाके दिखा देता हूँ, यहाँ कोई भी लॉक नहीं है। देखिए दोस्तों आपका फ़ोन बिल्कुल ही FRP से अनलॉक हो चुका है। तो दोस्तों चलिए दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक शेयर करें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।